हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिकल अध्ययन में। और दोस्तों आज की वीडियो हम डिटेल में समझेंगे हिकअप्स यानी हिचकी की होम रेमेडीज एंड दोस्तों उसको रोकने की सभी प्रकार की दवाइयों के बारे में। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। अब सबसे पहले जानेंगे दोस्तों हिकअप्स यानी हिचकी क्या होती है और क्यों होती है। दोस्तों एक ऐसी मेडिकल कंडीशन की जिसमें हमारे शरीर में एक रिफ्लेक्टिव एक्शन है जो हमारे एब्डोमेन एंड रिब में डायफ्राम के मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर हो जाने के कारण हिकअप्स यानी हिचकी आने लगती। ऐसी प्रतिक्रिया को हिकअप्स या हिचकी कहा जाता है। दोस्तों अब देखेंगे दोस्तों हिकअप्स के कॉजेज एंड दोस्तों इसके कॉजेज कई प्रकार के देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि दोस्तों फास्ट ईटिंग फूड, ज़्यादा तेज खाना खाना, या फिर दोस्तों ओवर खाना खाना, दोस्तों स्पाइसी फूड का ज़्यादा सेवन करना, दोस्तों तली भुनी चीज़ें जैसे कि अधिक तनाव या सोचने से, दोस्तों स्मोकिंग करने के कारण, कॉन्स्टिपेशन या कब्ज के कारण, दोस्तों एस्टमा इन्फेक्शन या फिर दोस्तों गैस्ट्रिक प्रॉब्लम के कारण ऐसी कंडीशन हो सकती है। दोस्तों नसों के ब्लॉक या डैमेज होने के कारण, एल्कोहलिक या कार्बोनेटेड फ्लूइड का सेवन करने से, दोस्तों या फिर दोस्तों मेडिसिन के साइड इफेक्ट के कारण। तो फिर दोस्तों इस प्रकार के निम्न कारण हो सकते हैं दोस्तों हिचकी आने के। अब देखते हैं दोस्तों इसकी होम रेमेडीज ऑफ हिकअप्स। इसमें दोस्तों सबसे पहले पेशेंट को ड्रिंकिंग कोल्ड वाटर एंड आइसक्रीम, जैसे कि दोस्तों ठंडा पानी और दोस्तों आइसक्रीम का सेवन करना चाहिए, या फिर दोस्तों आइस क्यूब का इस्तेमाल करवा सकते हैं। एंड दोस्तों अपनी क्षमता अनुसार 2 से 4 बार सांस रोकना। दोस्तों ऐसा करने से दोस्तों फेफड़ों में जो CO2 की मात्रा बढ़ती है उसके कारण दोस्तों डायफ्राम एक्टिवेट हो जाता है, जिससे हिचकी रुक जाती है। दोस्तों या फिर दोस्तों शांत होकर बैठ जाने से भी काफ़ी हद तक आराम देखने को मिलता है। दोस्तों एंड दोस्तों सबसे बेस्ट नुस्खा है दोस्तों 1 चम्मच चीनी को मुंह में रखकर आराम से चूसे। जिनको डायबिटीज़ नहीं है वही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों 1 मिनट के अंदर आराम देखने को मिल सकता है। दोस्तों या फिर दोस्तों कुछ इंग्रेडिएंट्स होते हैं, जैसे कि दोस्तों शुगर, लेमन जूस, इलायची एंड दोस्तों मस्टर्ड सीड। तो फिर दोस्तों इस प्रकार के घरेलू नुस्खे अपनाने से दोस्तों हिचकी में काफ़ी हद तक आराम देखने को मिलता है। दोस्तों अगर दोस्तों इससे भी आराम नहीं होता है तो फिर दोस्तों एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी दे सकते हैं। ट्रीटमेंट ऑफ हिकअप्स, सबसे पहले दोस्तों लियोपेन 10 टैबलेट का इस्तेमाल कराना होता है, जैसे कि दोस्तों 2 टाइम पर डे ले सकते हैं इसे 5 दिन तक। दोस्तों और दोस्तों इसमें जो मेडिसिन होती है वैक्लोफेन होती है 10 mg। नेक्स्ट है दोस्तों ड्रोटिकांड M टैबलेट, जिसकी दोस्तों डोज देनी होती है 2 टाइम पर डे देना होता है। एंड दोस्तों इसमें जो मेडिसिन होती है ड्रोटाबेरन हाइड्रोक्लोराइड एंड मेपनामिक एसिड, जिससे दोस्तों मसल्स में जो खिंचाव होता है, पेन होता है, उस प्रकार की कंडीशन में आराम देखने को मिलता है। एंड दोस्तों नेक्स्ट है एंटासिड सिरप, जिसकी दोस्तों डोज देनी होती है 5 ml 2 टाइम पर डे। दोस्तों एंड नेक्स्ट है दोस्तों एंजाइटी के लिए दोस्तों एल्पराजोलम 0.5 mg टैबलेट होती है दोस्तों, जिसकी डोज होती है 2 टाइम इन डे। नेक्स्ट है दोस्तों जाइलोकेन ओरल सॉल्यूशन, जिसमें दोस्तों मेडिसिन होती है लिडोकेन हाइड्रोक्लोराइड ओरल टॉपिकल सॉल्यूशन। दोस्तों इसके इस्तेमाल से दोस्तों मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं एंड दोस्तों हिचकी में आराम देखने को मिल जाता है। एंड दोस्तों इंजेक्शन का भी उपयोग करा सकते हैं, जैसे कि दोस्तों क्लोरप्रोमाजाइन का इंजेक्शन होता है दोस्तों 50 mg का होता है, 2 ml एम्पोल होता है दोस्तों, जो कि दोस्तों दिन में 1 बार इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं पेशेंट में। नेक्स्ट है दोस्तों ड्रोटेड इंजेक्शन, जिसमें दोस्तों मेडिसिन होती है ड्रोटाबेरन हाइड्रोक्लोराइड। तो फिर दोस्तों इस प्रकार के इंजेक्शन या फिर मेडिसिन का उपयोग कराने से दोस्तों हिचकी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है पेशेंट में। दोस्तों और दोस्तों इसी तरह नॉलेज भरे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद दोस्तों।